वाला है। 100 के सब्सक्राइबर्स का गोल है और जल्दी से आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करें। जल्दी से ब्लॉग को कर दें और हमारे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं 80 सब्सक्राइबर्स का गोल था, वो कंप्लीट होने वाला है और जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं। यस, 100 का गोल है, जल्दी से हो जाएगा। ये है मंजर और तो अभी गाड़ी में गाने बजा रहा है क्योंकि मैं ब्लॉग बना रही हूँ। कॉपीराइट आ जाएगा इसलिए, कॉपीराइट आ गया तो बहुत बुरा हो गया। चैनल पे अगर 3 बार आ जाए या फिर सब्सक्राइबर 100 में तो आपको 100 अब तो यही कर रहे हैं बस। आगे जा रहे हैं कहीं और प्लेस पे क्योंकि हमें और ई-बाइक से ज़्यादा पसंद नहीं है, बैठने की जगह भी नहीं थी यहाँ पर। तो अभी हम किसी और जगह प्लेस पे जा रहे हैं, तो आपको वहीं जाके मिलती हूँ। बहुत बड़ी काली घटा आ रही है, वो भी आना शुरू हो चुके हैं और हमारे साथ एक वो भी बंद होने वाली है, वो भी जा रही है। मैं उम्मीद करती हूँ कि जल्दी से व्लॉग्स आते रहिए ऐसी तरह और 100 सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हो जाएंगे। बाय बाय गाइस।